नमस्कार दोस्तों। भोजन करते समय भोजन अगर सांस नली में चला जाए और खांसी आने लग जाए तो आप तुरंत क्या करेंगे? इसके लिए एक प्रेशर पॉइंट है, बहुत ही बढ़िया। आप देख रहे हैं, ये इंडेक्स फिंगर में दोनों हाथ में आएगा। ये काला सा पॉइंट जो है H9 पॉइंट है। इस पर आप बेओल मैग्नेट अथवा मेथी का दाना लगा सकते हैं। इसके लिए बेओल मैग्नेट से आप टोन करेंगे अथवा मेथी का दाना लगा करके इस पॉइंट पर आप लगा देंगे। इससे भोजन जो सांस नली में फंसी हुई है तत्काल निकल जाएगा और आपको खांसी में तुरंत आराम मिल जाएगा। ये प्रेशर बहुत बढ़िया